आज हमारे पास एक कस्टमर आया है जिन्होंने ये पीसी कहीं और से लिया है और अपग्रेड के लिए हमारे पास आया है क्योंकि ये कंप्यूटर में बस हार्ड डिस्क है, इसलिए बहुत स्लो वर्क कर रहा है। ओपन करके चेक किया तो इसमें बस हार्ड डिस्क ही थी और उसमें भी विंडोज 10 था, इसलिए इतना स्लो वर्क कर रहा था। तो इसमें हम स्पीड के लिए एक 128 GB की SSD के साथ 8 GB की रैम भी लगाने वाले हैं। फिर रैम को मदरबोर्ड पे लगा के SSD को भी कैबिनेट में लगा दिया। फिर SSD में विंडोज इंस्टॉल कर लिया और रैम भी 16 GB हो गई और पीसी हमने कस्टमर को दे दिया। और आपके पास कौन से ब्रांड की SSD और रैम है कमेंट में ज़रूर बताएं। यहाँ तक आ ही गए हो तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर ही देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।